बहुत बढ़िया लग रहा है। अरे डैड, काम पूरा खत्म हो गया। हाँ शिनचैन बेटा, काम पूरा। मिठू अब आपसे क्या छुपाऊं, बात असल में ये है, इनकी मॉम गई है ब्यूटी पार्लर और मुझे संभालना है बच्चों को। तो ये क्या क्या ऑर्डर कर दिया शिनचैन? इससे ज्यादा मैं खा ही नहीं पाता। ये तो बहुत टेस्टी है दीदी, शुक्रिया। शिनचैन, तुम भी ना। मुझे पता है दो बच्चों को संभालना आपके लिए मुश्किल होता होगा। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो आपकी वाइफ ब्यूटी पार्लर गई है और बच्चों को आपको संभालना पड़ रहा है। मैं अक्सर अपनी वाइफ की इस तरह मदद कर देता हूँ। ठीक है, तो फिर आप आज थोड़ी देर रिलैक्स मिठू रिलैक्स कर सकते हैं। हाय मिठू तुम्हें भोजन आना है? ठीक है, आ जाओ। अरे हाँ भाई, क्या कर रही हो? अरे कोई बात नहीं, वैसे खाने तब नूडल बनाना आता है। हाँ, लेकिन मैं धीरे धीरे और चीजें बनाऊंगा। ऐसी बात है तो मुझे कुछ बनाना चाहिए। मैं आपके लिए अभी कुछ स्पेशल बनाकर लाती हूँ। मुझे नहीं लगता तुम्हें ये करना चाहिए। अरे छोड़ो भी, कोई बात नहीं, बस थोड़ी देर इंतजार कीजिए। ओके, खाने का स्वाद कैसा है? बहुत टेस्टी है, ये खाना खा के तो मुझे अपनी माँ की याद। अपनी जिंदगी में आप वाकई बहुत ही टेस्टी खाना बनाती हैं। मैं बहुत खुश हूँ, पहली बार किसी ने मेरे खाने की इतनी तारीफ की। खाना अच्छा होगा तो तारीफ तो की ही जाएगी ना। अच्छा खाना बनाने के बावजूद उसे खाने के लिए कोई नहीं होता। अगर आपको परेशानी ना हो तो मैं हूं ना। अच्छा ऐसी बात है, परसों मैंने एक डिश बनाई थी, वो बनाने से क्या कर रहे हो? तो भैया मैं और नहीं खा सकता, आप खाइए, डैड नहीं तो दीदी को बुरा लग जाएगा। अरे, इस तरह से करना बंद कर दो। अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। पर मेरा जूस तो बचा है। क्या आप हमारा बिल ले आएगी प्लीज? अरे लेकिन